हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज की इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ मेरे 50 ड्राइंग जो मैंने वीडियो बनाए हैं। अगर आपने नहीं देखा हो तो मेरे चैनल पे जाके सब देख लेना वो सब वीडियो। वैसे तो मैंने 200 प्लस ड्राइंग बनाए, मगर मैं सिर्फ आज की इस वीडियो में सिर्फ 50 ड्राइंग दिखाने वाला हूँ, क्योंकि अगर मैं पूरा 200 ड्राइंग दिखाऊँगा तो फिर वीडियो ज़रा लंबा हो जाएगा, तो फिर आपको भी बोरिंग लगेगा। बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं।